नमस्कार दोस्तों, क्या आपको नोज संबंधी समस्याएं हैं? क्या आपके नोज से ब्लड आता है? नोज में आपके स्वेलिंग है? आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है? आपको भयंकर एलर्जी है? इसका मतलब तो उस एलर्जी को हम कैसे खत्म करेंगे? तो उसके लिए हम लेकर आए हैं आपको जल नेति क्रिया, जो पंचकर्म के अंतर्गत आता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। बाथरूम टेबल पे बैठ के हम इसे, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया है कि हमें कोई ज़्यादा इसमें हमें लोड लेने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि जल ही तो है, जल से ही जीवन है। तो उसी प्रकार हम इस जल को, हम शुद्ध जल को लेंगे और हल्का गुनगुना करेंगे और साल्ट को इसमें डालेंगे, चुटकी भर सेंधा नमक। और क्या करेंगे, जो जल नीति हमारा पॉट है, आप इसे देख सकते हैं, क्लोज करके मैं दिखा सकती हूँ आपको, ये देखिए। और इसे आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ये इसकी टोटी है। और करना क्या है आपको, इस जो टोटी है इसको आप नोज में इस प्रकार से ऐसे फिट करेंगे, ऐसे हल्का सा आप ऐसे झुकेंगे और जो जल है इस नोज से डालेंगे, अपोजिट नोज से निकलेगा, और फिर इधर से डालेंगे, फिर इधर से निकलेगा। और इस पार्ट को आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ये पार्ट आपको रखना चाहिए घर पे। जब भी आपको एलर्जी लगे कि हमें एलर्जी हो गई है, आप जरूर जल नीति को हफ्ते में 2 बार करें। देखिए किस प्रकार से सारी एलर्जी आपकी खत्म होती है। तो जो हमने जल को लिया था, हमने गुनगुना किया था, थोड़ा सॉल्ट को डाला था, और फिर मैं लेकर यहाँ पे आई हूँ, आपको दिखा रही हूँ। अब हम इस जल को इस जल नीति पार्ट में हम डालेंगे। जब हम नोज में डालते हैं तो जो हमारी 5 इंद्रियां हैं, सब पे प्रेशर पड़ता है। आईज पे प्रेशर पड़ता है, आपका जो पावर का चश्मा होता है वो भी कम हो जाता है इस जल नीति को करने से। और नोज तो आपका जितनी भी एलर्जी है नोज की, सब छू मंतर। तो चलिए हम इसे अब करते हैं इस प्रकार से। ये हमारा जल नीति पार्ट है। हम इसको राइट, जो हमारा नोज है, जिसे हम सूर्य कहते हैं, और लेफ्ट को हम चंद्र कहते हैं। तो अब हम इसको इसमें ऐसे फिट करेंगे इस प्रकार से। अब बिगिनर है तो थोड़ा सा पुश करिएगा, हैंड को रखिएगा, हल्का झुकाइएगा। मैं टॉवेल ला रही हूँ आपको। इस टॉवेल से हमें अपने पास भी रखना चाहिए इसे। अब हम अपोजिट नोज से करेंगे। इस प्रकार से देखिए। और धीरे धीरे हेड को हटा दें। इसमें होता है कि हम सांस को कैसे लें और कैसे छोड़ें। इसमें आपको सांसों पर विशेष ध्यान रखना होता है कि हमें नॉर्मल ब्रीदिंग करनी होती है। ना हमें सांस को ज़्यादा खींचना है, ना हमें सांस को छोड़ना है। यदि आपने सांस को खींच लिया तो ये जल आपके सर पे चढ़ जाएगा और आपको सर दर्द होने लगेगा। आप फील करेंगे कि मैं तो अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए किया, लेकिन मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो आप नॉर्मल ब्रीदिंग रखेंगे तो कोई दिक्कत। अब बाय द वे चढ़ भी गया आपको तो 2-4 घंटे में ठीक होगा, क्योंकि जल ही तो है।
तो इससे आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो चलिए अब हम थोड़ा सा आपको खड़े होकर झुककर भी बता दे सकते हैं कि जो बैठ के कर सकते हैं वो बैठ के करें, और जो खड़े होके कर सकते हैं वो हल्का इस प्रकार से झुके। अब फिर हम उसी प्रकार अपोजिट नोज से हमने इसे फिट किया। हमने इस पॉट से सारे जल को हमने अब खत्म कर दिया। अब इसके बाद हमें जल नेति करने के बाद आपको तुरंत शशांक आसन में पोज करते हुए आपको कपालभाति जो हमने शोधन क्रिया बताया है उसे हमने टॉवेल लिया है, इसे हम यहाँ पर इस प्रकार से हम इसको हमने बिछा दिया और हम अपने योगा मैट पे बैठेंगे। और हमें करना क्या है, जो हम वज्रासन में बैठे हैं उसी में हमें शशांक आसन का हमें पोज करना है। इस प्रकार से दोनों हैंड आकाश की तरफ और सांस लेते हुए नॉर्मल ब्रीदिंग करते हुए पृथ्वी माता को प्रणाम करते हुए कपालभाति शोधन क्रिया को करेंगे तो हमारे सारे बलगम नोज के द्वारा बाहर आ जाएंगे। अब हमारे सारे बलगम बाहर आ गए। ये सिर्फ जल नेति, इसको हम ईएनटी भी कहते हैं, जिससे हमारी नोज की सभी प्रकार की प्रॉब्लम खत्म होती है। खुशबू से एलर्जी, धूल से एलर्जी, धुएं से एलर्जी, आपके फ्लावर जो होते हैं, किसी भी प्रकार का किसी को फ्लावर से एलर्जी होती है, तो किसी भी प्रकार की आपको एलर्जी है तो आपको खत्म कर देगी ये जल नेति क्रिया। तो आपको मैं इसी प्रकार वीडियो भेजती रहूंगी ताकि आप मेरे साथ मेरे वीडियो को देखते हुए आप इस जल नेति को करें। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू।